Now moving on to the alpha particle scattering experiment. This is not at all a new thing. You might have studied in standard 9 as well as in chemistry. Here the well-known experiment of Rutherford. Actually, Rutherford suggested this experiment to his students Geiger and Marsden, and they perform this experiment. The experimental setup is given in the figure. So you can see they directed a beam of 5.5 MeV alpha particle which are emitted from bismuth radioactive source. You know the radioactive elements are emitting alpha particles, beta particle. Here the source of alpha particle is bismuth, and it is emitting the alpha particle having an energy 5.5 million electron volt. Okay, and then they emitted from the alpha particle source and they hit the gold foil, very thin layer of the size 10 to the power minus 8 meter. While they kept this layer of gold very thin in the form of foil, because to avoid the multiple scattering, they want to study a single scattering rather. Okay, after hitting this gold foil, alpha particle gets scattered in the different direction and they will hit the screen of zinc sulfide, and there produces a scintillation, a very small light, and number of scintillation can be seen with the microscope, and you can count the number of alpha particles scattered at various angles. Okay, so here this is somewhat a schematic diagram given. Source of alpha particle, as earlier it was a bismuth, here it is also a bismuth, and these are the lead blocks to get a very narrow beam, because we want a alpha particle in the form of beam. So they hit the gold foil, you can see scattered at various angle theta. Here you can see most of the alpha particle passes through the foil, whereas very few alpha particles scattered at a very large angle. देखिए बहुत ही कम alpha particle. अगर 8000 alpha particle सीधे निकल जाते हैं तो उनमें से एक का जो scattering होता है वो बहुत ही large angle पे होता है. This is what is the conclusion of this experiment. सारे के सारे ज़्यादातर alpha particle layer में से pass हो जाते हैं, foil में से pass हो जाते हैं. बहुत ही कम अल्फा पार्टिकल आर स्कैटर्ड और रिफ्लेक्टेड बैक एट अ वेरी लार्ज एंगल. यू कैन सी द रेशियो अप आउट ऑफ 8000 अल्फा पार्टिकल, वन अल्फा पार्टिकल इज स्कैटर्ड एट अ लार्ज एंगल. ओके, व्हाट एवर द एक्सपेरिमेंट परफॉर्म्ड अर्लियर, वी वांट टू डिस्कस द रिजल्ट ऑफ दैट एक्सपेरिमेंट, Rutherford scattering experiment. तो रिजल्ट में क्या है, नंबर ऑफ अल्फा पार्टिकल वर्सेस स्कैटरिंग एंगल. आप देख सकते हो अगर एंगल बहुत ही कम है तो बहुत ज्यादा नंबर स्कैटर्ड होते हैं, 10 टू द पावर 7. एज योर एंगल इंक्रीजेस यू कैन सी दिस अल्फा नंबर ऑफ अल्फा पार्टिकल स्कैटर्ड डिक्रीजेस, और बहुत ही कम अल्फा पार्टिकल आप देख सकते हो लार्ज एंगल पे क्या होते हैं, स्कैटर्ड. सो दिस इज द ग्राफ. हियर इन दिस ग्राफ द सॉलिड कर्व रिप्रेजेंट थियोरेटिकल प्रिडिक्शन. कोई भी अगर फिनोमिना होती है तो उसकी थियोरी होती है, तो ये थियोरी से ये प्रिडिक्शन किए गए हैं. वो सॉलिड कर्व है, जो डॉट्स दिए गए हैं वो डॉट्स एक्सपेरिमेंटल, एंड यू कैन सी दिस एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट नाइसली मैच्ड विद द थियोरेटिकल कर्व. Okay.
अब आप देखिएगा कितने रेश कितने परसेंट आउट ऑफ द अल्फा पार्टिकल स्कैटर्ड, ओनली 0.14% ऑफ इंसिडेंट अल्फा पार्टिकल स्कैटर बाय मोर देन 1 डिग्री, 1 डिग्री से ज्यादा पे स्कैटर होने वाले जो अल्फा पार्टिकल है वो कितना है, ओनली अबाउट 0.40% ऑफ द अल्फा पार्टिकल स्कैटर्ड एट मोर 1 डिग्री। यू कैन सी ओनली 0.14% ऑफ द इंसिडेंट अल्फा पार्टिकल स्कैटर बाय मोर देन 1 डिग्री, मतलब जो ज्यादातर है वो 1 डिग्री से भी कम एंगल में स्कैटर होते हैं। ओनली 0.14% जो इंसिडेंट पार्टिकल है उसमें से जो स्कैटर होते हैं वही 1 डिग्री से ज्यादा एंगल पे स्कैटर होते हैं। मोस्ट ऑफ द अल्फा पार्टिकल पासिस थ्रू, यू कैन सी ऑलरेडी इन द फिगर। ओके, दिस रेशियो आई मेंशन अर्लियर दैट 1 अल्फा पार्टिकल इन 8,000 डिफ्लेक्ट मोर देन 90 डिग्री। अगर 8,000 आप इंसिडेंट मतलब स्कैटर्ड होते हैं उनमें से एक ही 90 से ज्यादा एंगल पे डिफ्लेक्ट होता है। ओके, विद दिस रदरफोर्ड मेक आर्ग्यूमेंट, व्हाट इज दैट अल्फा आर्ग्यूमेंट, टू डिफ्लेक्ट अल्फा पार्टिकल्स बैकवर्ड मीन्स एट अ वेरी लार्ज एंगल इट रिक्वायर ए ट्रेमेंडस अमाउंट ऑफ रिपल्सिव फोर्स दैट मेक्स अल्फा पार्टिकल टू मूव बैक मीन्स टू हैव अ बैकवर्ड रिफ्लेक्शन एंड दिस फोर्स कुड बी प्रोवाइडेड इफ ग्रेटर पार्ट ऑफ द मास ऑफ एटम एंड इट्स पॉजिटिव चार्ज वेर कॉन्सेंट्रेटेड टाइटली एट सेंटर मीन्स दिस मास ऑफ द अल्फा पार्टिकल एज वेल एज चार्ज पॉजिटिव चार्ज पर्टिकुलर आई एम टॉकिंग अबाउट इज कॉन्सेंट्रेटेड इन अ वेरी स्मॉल रीजन, दिस इज द रिक्वायरमेंट एंड फॉर दैट यू हैव टू हैव दिस सॉर्ट ऑफ स्ट्रक्चर ऑफ द एटम। ओके, इनकमिंग अल्फा पार्टिकल जब क्लोज आ जाता है वेरी क्लोज टू द पॉजिटिव चार्ज और वो पेनिट्रेट नहीं हो पाता, देन व्हाट हैपेंस, इट एनकाउंटर्स ए वेरी लार्ज फोर्स एंड इट इज डिफ्लेक्टेड एट अ वेरी लार्ज एंगल मीन्स लार्ज डिफ्लेक्शन एंड दिस एग्रीमेंट सपोर्ट द हाइपोथेसिस ऑफ न्यूक्लियर एटम मीन्स सारा जो पॉजिटिव चार्ज है मास है वो एटम के सेंटर में है, वो हाइपोथेसिस को ये सपोर्ट करता है एंड दिस इज व्हाई रदरफोर्ड इज क्रेडिटेड विद द डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लियस। न्यूक्लियस का डिस्कवरी रदरफोर्ड की क्रेडिट में जाता है। विद दिस एक्सपेरिमेंट यू कैन कंक्लूड दैट सारे का सारा पॉजिटिव चार्ज एंड मास इज एट द सेंटर। विद दिस यू कैन डिस्कस द रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम। सारे एक्सपेरिमेंट को समझने के बाद उसका रिजल्ट्स को इंटरप्रेट करने के बाद ये आप कंक्लूजन पे पहुंच सकते हैं जिसमें क्या चीज है, पॉजिटिव चार्ज एंड मास ऑफ द एटम आर कॉन्सेंट्रेटेड इन द वेरी स्मॉल रीजन कॉल्ड न्यूक्लियस एंड इलेक्ट्रॉन्स आर सम डिस्टेंस अवे, दे आर नॉट इन द न्यूक्लियस बट दे आर एट सम डिस्टेंस अवे फ्रॉम द न्यूक्लियस। इलेक्ट्रॉन्स आर मूविंग इन द ऑर्बिट अबाउट द न्यूक्लियस जस्ट एज प्लैनेट्स डू अराउंड द सन, जैसे कि सन के अराउंड में प्लैनेट्स मूव करते हैं वैसे ही न्यूक्लियस जो पॉजिटिव चार्ज है उसके अराउंड में इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं। रदरफोर्ड विद दिस एक्सपेरिमेंट साइज ऑफ द न्यूक्लियस इज ऑल्सो नोन, वॉट इज द साइज ऑफ न्यूक्लियस, इट इज रेंजिंग फ्रॉम 10^-15 meter टू 10^-14 meter। This is the size of nucleus and with the kinetic theory, what is the size of atom? Size of atom is 10^-10 meter means your nucleus is 10^-15 to 10^-14, atom is 10^-10. अगर आप रेशियो लोगे तो पता चलेगा कि आपके एटम का साइज न्यूक्लियस से 10,000 गुना या 1,00,000 गुना ज्यादा है। दिस इज
what is the thing in the Rutherford model of atom. Okay, so here when alpha particle comes very close to the nucleus, it experiences the tremendous electric field and it scattered at a very large angle that we have seen. Okay, and here अगर आप इस मॉडल में देखें तो एटम का ज्यादातर हिस्सा एम्प्टी है, खाली है, क्योंकि जो मास है उसका उसका पॉजिटिव चार्ज है वो तो सेंटर में और बहुत ही स्मॉल रीजन में. आपने देखा कि पूरा एटम का साइज है उससे 10,000 पार्ट या 1,00,000 पार्ट ऑफ दैट एटम इज न्यूक्लियस. सो इसी वजह से ज्यादातर हिस्सा एटम का खाली है, तो उसी वजह से क्या होता है, ज्यादातर जो अल्फा पार्टिकल हम इंसिडेंट करते हैं वो कॉइल में से आराम से निकल जाते हैं क्योंकि बहुत सारा हिस्सा खाली है उस वजह से. ओके, अब जो अल्फा पार्टिकल सीधे न्यूक्लियस पे जाएगा वही लार्ज एंगल पे स्कैटर होगा. इट विल एक्सपीरियंस द एप्रिशिएबल इफेक्ट ऑफ न्यूक्लियस. ओके, अब जो हमने आगे जो ग्राफ देखा था वो ग्राफ भी ये चीजों को सपोर्ट करता है कि हमारा फॉइल बहुत ही थिन है. मैंने आगे भी बोला था फॉइल थिन है मतलब वो फॉइल में एक ही एटम आता है, मतलब अगर अल्फा पार्टिकल आप इंसिडेंट करोगे तो देर इज नॉट लेयर ऑफ एटम्स बट देर इज अ सिंगल लेयर एंड दैट्स व्हाई इट एक्सपीरियंसेस अ सिंगल स्कैटरिंग. अदरवाइज अगर आपका जो फॉयल है थोड़ा थिक होगा तो मल्टीपल स्कैटरिंग का चांस रहता है. ओके, सो दैट्स व्हाई टू हैव अ सिंगल स्कैटरिंग वी केप्ट ए फॉयल ऑफ अ गोल्ड एज थिन एज पॉसिबल. ओके, बहुत ही थिन रखने का रीजन यह है कि मल्टीपल स्कैटरिंग ना हो, हमें एक ही स्कैटरिंग का स्टडी करना है. ओके, अब आप हीलियम अल्फा पार्टिकल्स को तो जानते हो, वो क्या है, इट इज अ न्यूक्ली ऑफ हीलियम एटम. हीलियम एटम ट्वाइस Hg4 है, उसमें दो प्रोटॉन है, दो न्यूट्रॉन है. ओके, और दो इलेक्ट्रॉन है. इलेक्ट्रॉन की हम चिंता नहीं करेंगे बिकॉज वी आर डिस्कसिंग न्यूक्लियस. तो दो प्रोटॉन है तो न्यूक्लियस का चार्ज क्या होगा, 2e. न्यूट्रॉन को तो चार्ज होता ही नहीं है, तो हियर न्यूक्लियस इज हैविंग 2e चार्ज. एंड वॉट अबाउट द चार्ज ऑफ गोल्ड न्यूक्लियस, ये गोल्ड फॉयल पे इंसिडेंट होता है. तो अगर एक प्रोटॉन होता है तो ई, अगर जेड प्रोटॉन है तो जेड ई. इधर जेड कितना है, 79. तो कितना होगा, जेड इंटू ई मीन्स 79 इंटू ई न्यूक्लियस का चार्ज होगा. और अगर आप देखें तो गोल्ड का न्यूक्लियस अल्फा पार्टिकल से इस वजह से 50 टाइम्स हैवियर, 50 गुना ज्यादा हैवी है. तो इन द प्रोसेस ऑफ दिस स्कैटरिंग द न्यूक्लियस इज नॉट मूविंग एट ऑल बिकॉज इट इज टू हैवी. ओनली अल्फा पार्टिकल गेट डिफ्लेक्टेड और गेट स्कैटर्ड. कितने फोर्स उस पर लगेगा, अगर वो आर डिस्टेंस पे होगा तो फॉर्मूला पे आइएगा. तो फॉर्मूला आप जानते हो, कूलम्स लॉ विद द चैप्टर नंबर 1, Q1Q2R2. यहाँ Q1 क्या है, गोल्ड का न्यूक्लियस, चार्ज कितना हुआ, Ze. अल्फा पार्टिकल का आप जानते हो कितना चार्ज है, अल्फा पार्टिकल इज अ हीलियम न्यूक्लियस तो उसका चार्ज 2e एंड डिवाइडेड बाय डिस्टेंस स्क्वायर. एंड दिस फोर्स एज यू नो विद द कूलम्स लॉ इट इज एक्टिंग अलोंग लाइन जॉइनिंग द अल्फा पार्टिकल एंड न्यूक्लियस. अल्फा पार्टिकल और न्यूक्लियस को जो लाइन जोड़ती है उस डायरेक्शन में ये फोर्स लगता है. ओके, एंड the magnitude and direction of force on the alpha particle continuously changes. You can see in the equation because distance changes. Distance आपका r change होता है तो force change होता है.